हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज की वीडियो में बताऊंगा कि रियलमी के फ़ोन में सिंपली आप कैसे कर पाएंगे नोटिफिकेशन साउंड को आप कैसे सेट कर पाएंगे। तो गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आपको अपने रियलमी के फ़ोन में कैसे आप कर पाएंगे नोटिफिकेशन साउंड को सेट। फ़ोन की सेटिंग्स ओपन कर देंगे और यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, मिलता है देखने को साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इस पर आप क्लिक करेंगे। तो मैंने इस पर क्लिक कर लिया और स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे देखने को मिलता है नोटिफिकेशन साउंड, जो कि यहाँ पे मेरा नॉन पे मतलब मेरा ऑफ है। तो क्या करना है सेट करने के लिए, तो मैं यहाँ पे किसी एक पे क्लिक करता हूँ, इस प्लस इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मेरा नोटिफिकेशन साउंड जो सेट हो चुका है, देख सकते हैं, यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से रियलमी के फ़ोन में आप कर पाएंगे नोटिफिकेशन साउंड को सेट। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आए। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। बाय फ्रेंड्स। और आपको हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। बाय बाय दोस्तों।